अगर आप खांसी से परेशान हैं और उसे घरेलू उपाय द्वारा ठीक करना चाहते हैं तो मुलेठी, लौंग, सौंठ और काली मिर्ची को बराबर मात्रा में लेकर मिक्सर में पीस लें। आधा चम्मच मिश्रण को 1 चम्मच शहद में मिलाकर रात को लेना है। इसको लेने के बाद आपको 3 से 4 घंटे पानी नहीं पीना है। लगातार 3-4 दिन तक आप ऐसा करते हैं तो आपको जल्द ही आराम मिलेगा। इसी तरह के अमेजिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। थैंक यू।